बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैतून के तेल से रंगत में जादुई तब्दीली लाएं, ऐसा निखार के सबके होश उड़ जाएं। हम जैतून के तेल में कई किस्म के खाने बनाते हैं और इसकी वज़न को कम करने की खसूसियात की वजह से इसे सलाद में शामिल करके अपनी डाइट का हिस्सा भी बनाते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि जितना ये तेल आपके खानों में इस्तेमाल के लिए मुफीद है, इतना ही ज़्यादा आपके जिस्मानी अज़ा के लिए भी इसका इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। आज हम आपको बताएंगे जैतून के तेल का ऐसा इस्तेमाल जिससे आप कर सकेंगे अपनी जिस्मानी खूबसूरती में इजाफ़ा, वो भी बहुत आसानी से। तो चलें फिर जान लेते हैं कि जैतून के तेल के इस्तेमाल से हम कैसे अपनी खूबसूरती में इजाफ़ा कर सकते हैं। खूबसूरती में इजाफे के लिए जैतून के तेल का इस्तेमाल। हाथ और पाँव की हिफाजत। आपके हाथों और पैरों की हिफाजत के लिए जैतून के तेल का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। अगर आपके नाखून बेरौनक और चमकदार नहीं हैं या फिर आपकी एड़ियाँ फटी हुई हैं, तो बस जैतून के तेल से इन तमाम मसाइल का आसान हल मुमकिन है। बस रात को सोते वक्त इस तेल से अच्छी तरह हाथ और पाँव की मालिश करें, नाखूनों का भी मसाज करें, फिर देखें इसका कमाल। बालों की हिफाजत। क्या आपके दो मुंह वाले बाल हो रहे हैं या फिर बेजान और रूखे हो रहे हैं, तो बस फिर परेशान ना हो। सिर्फ जैतून के तेल का बाकायदगी से इस्तेमाल ही इस मसले के हल के लिए काफ़ी है। रात सोते वक्त जैतून का तेल लगाएं, सुबह उठकर नहा लें या फिर अपने शैम्पू और कंडीशनर में चंद कतरे जैतून का तेल शामिल कर लें। बस फिर भूल जाएं बालों का हर मसला। चेहरे की हिफाजत। अगर आपके चेहरे पर दानों के निशानात हैं या फिर आपके चेहरे के मसाम खुल गए हैं और गालों पर गड्ढे वाज़ेह नज़र आते हैं, तो इसके लिए जैतून के तेल के चंद कतरों में चीनी मिलाकर इसको चेहरे पर मलें और अच्छी तरह मसाज करें। फिर देखें कैसे आपके चेहरे पर जैतून के तेल के फ़ायदे नज़र आते हैं। होंठों की हिफाजत। होंठ काले हैं या फिर बहुत खुश्क और इस वजह से फटने भी लगे हैं, तो एक डिबिया में थोड़ा सा जैतून का तेल डालकर इसमें चंद कतरे लीमू का रस मिलाएं और इसको बार बार होंठों पर इस्तेमाल करें। होंठ नरम व मुलायम और गुलाबी हो जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मुफीद टोटकों के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।